बेटर मैगी कोई बना ही नहीं सकता। कुछ नहीं, मैगी को नॉर्मल डालो, मसाला डालो और मैगी डालो और थोड़ा सा उसको उबलने दो। उसके बाद उसके अंदर थोड़ा सा एक्स्ट्रा नमक डालो और अदरक लहसुन का पेस्ट डालो और हल्की सी लाल मिर्च, हल्की सी हल्दी। उसको उबलने दो, अच्छे से पक जाएगा। एंड में थोड़ा सा 2 कड़छी चम्मच दूध डालो। आई नो इट्स शॉकिंग, बट थोड़ा सा दूध डालो। उसका थोड़ा सा वो गाढ़ा क्रीमी टाइप बन जाएगा वो। उसके बाद उसको और थोड़ी देर पकने दो और उसके बाद एंड में मस्त एक स्लाइस बटर लो और उसके ऊपर डालो और थोड़ी देर और गर्म होने दो और फिर उसके बाद खाओ। हाँ, इतनी यम लगती है मैगी की, मतलब मैंने अपने कॉलेज के दिनों में इतना खाया है।